क्वेश्चन नंबर 168, श्री अशोक राव शंकर राव चौहान। अध्यक्ष महोदय, क्वेश्चन नंबर 168। ऑनरेबल मिनिस्टर, फर्स्ट सप्लीमेंट्री श्री अशोक राव शंकर राव चौहान। ऑनरेबल चेयरमैन सर, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रिलेटिंग टू आवर इंटरनल सिक्योरिटी ऑफ अ कंट्री एंड डेफिनेटली आवर एफर्ट अगेंस्ट फाइट अगेंस्ट टेररिज्म। वी कैन नॉट फॉरगेट द 26/11 ट्रेजेडी दैट स्ट्रक आवर कंट्री व्हेन अ फाइनेंशियल कैपिटल मुंबई was attacked by terrorists, and this attack was sponsored by none other than our neighbor Pakistan. That dastardly terrorist attack was planned across the border and executed here on our soil. The terrorists who had attacked Mumbai, everybody knows that after the investigations has come out, was through the sea route. In the aftermath of that terrorist attack, it was decided that maritime security of our country would be enhanced, continuous vigilance and patrolling of our sea coast, modernization of state police, coastal police and coast guard would be given a priority. I'm just coming to that. Chairman sir, the answer given in today's question is rather more technical than more specific as I had requested, because it says that 28 boats have been given to the state government against in phase one. Sir, your supplementary. Yeah. Chairman sir, the state government has sent a proposal, whereas the answer is that in phase two, there is no provision or there is no, it has been concluded and there is no question of implementing the phase two. The government of Maharashtra has sent a proposal that in order to enhance the security and maritime security and coastal security scheme under the scheme, additional boats have been demanded from long time. I would urge upon the minister that in view of the threat to the coastal states, especially Mumbai, where we had seen the 26/11 attacks and threat and similar threat perception also exist in other states also, will the honorable minister consider, irrespective of phase two, phase three, whatever it is, give a highest priority to Mumbai and sanction the additional boats which have been demanded by the state government and take, and even not only sanction it, immediately see that they are made available to the state government so this proposal is considered highest priority. Honorable Minister. Maniya Sadasya, theek hi kahe ki 26/11 ka woh aatankwadi hamla jo Mumbai mein hua tha vastav mein woh kafi dukhad tha aur savdhan hone ke liye aur chunautiyon ka samna karne ke liye woh ek bada सबक भी हम सब लोगों के लिए था। जब 2014 में माननीय प्रधानमंत्री जी के शपथ ग्रहण के साथ ही तटीय सुरक्षा को हम सुनिश्चित करें, इसके लिए बहुत सारे कदम उठाए गए हैं, लेकिन माननीय सदस्य द्वारा जो महाराष्ट्र और मुंबई के संदर्भ में कहा गया, सर CSS योजना चरण के दौरान जो भी संपत्तियां उसके साथ जो नौकाएं राज्यों को दी गई थी उसकी जो एक समीक्षा के दौरान यह पाया गया कि राज्यों द्वारा नौकाओं का समुचित उपयोग, तकनीकी जनशक्ति की कमी के कारण तथा समुद्री यात्रा क्षमता के अभाव और रख रखाव के अभाव में नहीं हो पा रहा है। सक्षम प्राधिकारी द्वारा समीक्षा के बाद यह निर्णय लिया गया कि महाराष्ट्र राज्य के लिए जो प्रस्तावित 14 नौकाएं थी और उसके साथ साथ अन्य राज्यों और यूटी के लिए भी 225 थी, उस नौकाओं की खरीद की आवश्यकता तत्काल नहीं है और वह आगे इस निर्णय के साथ आगे बढ़ा। लेकिन महोदय, मैं स्पष्ट रूप से कहना चाहूँगा सदन को भी, देश को भी और माननीय सदस्य को भी, कि समग्र तटीय सुरक्षा के लिए एक अंतर मंत्रालयी समिति का गठन किया गया है, 3 बैठकें उसकी हो चुकी है और सभी हितकारकों से परामर्श किया जा रहा है और यह समिति बहुत ही तत्परता के साथ विचार कर रहा है। विचाराधीन यह
समिति के अंतर्गत सारे तत्व हैं और स्टेक होल्डरों के परामर्श भी बहुत मुस्तैदी से किया जा रहा है। महोदय, तटीय सुरक्षा के लिए सरकार प्रतिबद्ध है। सेकंड सप्लीमेंट्री, श्री अशोक राव शंकर राव चौहान। सभापति जी, अभी जो जवाब दिया है मैं उससे सहमत नहीं हूँ, इसलिए कि मामला बहुत गंभीर है। स्टेट के पास अगर एडिक्वेट ट्रेनिंग वाला इशू है तो ट्रेनिंग तो इशू कोई सीरियस नहीं, वहाँ पर स्टेट इम्पार्ट कर सकती है। पर अचानक कोई घटना घटी जब हमारे पास में अवेलेबिलिटी ऑफ बोट्स ना हो, ये कोस्टल एरिया का इशू है, इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है कि पहले इसको टॉप प्रायोरिटी दे। ट्रेनिंग तो स्टेट गवर्नमेंट कंडक्ट कर सकती है। सभापति महोदय, द मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर प्रोवाइड्स फाइनेंशियल असिस्टेंस एंड वेपन्स इक्विपमेंट्स अंडर द स्कीम फॉर मॉडर्नाइजेशन ऑफ स्टेट पुलिस फोर्स। ये जो स्टेट की मॉडर्नाइजेशन होती है उसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया gives a lot of money for these various states. How much assistance has been asked and provided to the Maharashtra government by the Ministry of Home Affairs, and would the MHA enhance and ensure timely disbursement of the funds which have been allotted to Maharashtra? Honorable Minister. Mahoday, ek to jo prashikshan ki chinta vyakti ki gayi, sarkar ne तटीय सुरक्षा के संदर्भ में एक प्रशिक्षण अकादमी ओखा जो अहमदाबाद में है 441 करोड़ के प्रावधान के साथ उसको प्रारंभ किया है और उसके अच्छे भी परिणाम आ रहे हैं। और जहां तक वित्तीय सहायता की बात है महोदय, तो मैं उसको प्रकार में जरूर महोदय को बताना चाहूँगा कि महाराष्ट्र के संदर्भ में, ऐसे देश के संदर्भ में भी अगर जानने के लिए अगर उनकी कोई अगर विचार आता है तो मैं बताऊंगा, लेकिन महाराष्ट्र के लिए भी 19 तटीय पुलिस स्टेशन और 32 चेक पोस्ट स्वीकृत किए गए और 28 नावे, 32 जीप और 71 मोटरसाइकिल उपलब्ध कराई गई। सब में सर पैसे लगते ही हैं। 14 जेटियों के उन्नयन के लिए 64,58,00,000 रुपए अतिरिक्त धनराशि दी गई है महाराष्ट्र को। 24/7 निगरानी के लिए 5 रडार स्टेशन, 1 रिमोट ऑपरेशन और 1 क्षेत्रीय परिचालन केंद्र स्थापित किए गए हैं और कई रडार स्टेशन बनाए जा रहे हैं। भारतीय तटरक्षक बल के साथ संयुक्त गश्ती भी की जा रही है। 820 सामुदायिक संपर्क कार्यक्रम भी चलाए जा रहे हैं। पूरे तटरक्षा की डिजिटल मांग चित्रण कर इंसिडेंट मैनेजमेंट तथा संपत्ति प्रबंधन द्वारा प्रतिक्रियाएं भी बेहतर की जा रही है। कोस्टल पुलिस की ट्रेनिंग की भी समुचित व्यवस्था की गई है। रक्षा मंत्रालय द्वारा तटीय निगरानी नेटवर्क तथा राष्ट्रीय समुद्री डोमेन जागरूकता परियोजना का भी क्रियान्वयन हो रहा है। तो इस प्रकार से निश्चित रूप से हम राज्यों को इस प्रकार से सहयोग कर रहे हैं महोदय। और महोदय ने सांसद महोदय चिंता कर रहे थे कि हम यह बड़ा विषय है, तो मैं राष्ट्रीय स्तर पर अगर आपकी अनुमति होगी तो क्या कदम उठाए जा रहे हैं मैं बता सकता हूं महोदय। क्षमता वृद्धि, 58 चौकियों के साथ साथ 204 समुद्री पुलिस स्टेशन स्थापित किए गए। मैं जो अपना 11,000 किलोमीटर की जो कोस्टल एरिया है उसके लिए बता रहा हूँ सर, 800 से अधिक वाहन दे दिए गए हैं। प्रशिक्षण के विषय में हम बताएं कि 441 करोड़ से प्रशिक्षण केंद्र खोले गए हैं। निर्बाध संचार व्यवस्था, संचार प्रणाली कंप्लांट की मंजूरी महोदय की गई है। समुद्री रक्षा के लिए बहुत जरूरी होती है कि जो हमारे गैप्स होते हैं या जो सुरक्षा के लिए जो प्रावधान किए गए हैं उसमें हम टेक्नोलॉजी नेटवर्क को स्थापित करके हम उसको सर सुदृढ़ बनाते हैं। संयुक्त तटीय अभ्यास जो बहुत जरूरी है वह महोदय किया गया है। मानक संचालन प्रक्रिया की गई है और 204 कुल नौकाएं की क्षमता जो है वह 12 टन की और 5 टन की यह तो उपलब्ध करा रहे हैं,
लेकिन त्रिस्तरीय व्यवस्था है अपने तटों की रक्षा की और समुद्री सीमाओं की, उसमें नेवी बहुत ही संसाधन संपन्न होकर और अभी जितने आविष्कार और निर्माण अपने समुद्री सीमाओं की रक्षा के लिए केंद्र सरकार उठाई है माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में और उनके विजन में, उसके साथ जो कोस्ट गार्ड है उसको भी सुदृढ़ कर रहे हैं और कोस्ट गार्ड को भी नौका के साथ साथ जो जहाज दे रहे हैं उस पर हेलीकॉप्टर से लेकर हम किसी भी दुश्मन के या वैसे कोई बाहरी तत्व जो राष्ट्र विरोधी है आए तो उससे हम निपट सकते के इतना सक्षम बनाया गया। साथ साथ जो मेरिन पुलिस है जो राज्य देखती है, राज्यों के लिए भी हम लोग आग्रह करते हैं और मेरिन पुलिस के लिए भी हम सहयोग यहाँ से कुछ मदों में हम जरूर उपलब्ध कराते हैं। तो हम हर प्रकार से त्रिय स्तरीय तटीय सुरक्षा को समग्रता लाने के लिए, सुदृढ़ करने के लिए और सीमाओं को सुरक्षित करने के लिए और दुश्मनों को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए यह सरकार संकल्पित है। सप्लीमेंट्री नंबर 3, श्री संतोष कुमार पी। थैंक यू सर। सर, वी हैव 5 कोस्ट गार्ड रीजन्स नाउ, गांधीनगर, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता एंड पोर्ट ब्लेयर। This Kochi Ponani region in Kerala must be declared as a Coast Guard region. So I would like to ask the minister through you, sir, what prevents you from declaring Kochi Ponani as a Coast Guard region? This is specially required in view of the increasing challenges to the South Indian ports. Honorable Minister. Mohde, Antarashtriya Jahaj aur Bandargah Suvidha Suraksha के जो कोड बने हैं उसके अंतर्गत हम निर्धारण करते हैं, लेकिन भारत में अभी प्रमुख बंदरगाह 12 हैं